अपने बच्चों के कातिल बन रहे हैं। जो दवाइयां जान बचाने के लिए होती हैं, अब वही दवाइयां जान ले रही हैं। और अब आपको सतर्क हो जाना है, अपने आसपास वालों को सतर्क कर देना है। पहले समझना है कि पूरा विवाद क्या है और फिर समझना है कि इस सब से खुद को, अपने बच्चों को कैसे बचाया जाए। ये शो देखना आज आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए, खांसी का शरबत भारत में बैन हो गया है। यानी वो कफ सिरप जिससे आपकी खांसी रुकती है, वो अब बैन हो गई है। और अब आपको ऐसा कोई भी काम नहीं करना है जिससे आप अपने बच्चों के कातिल बन जाएं। कैसे बचे और पूरा विवाद क्या है, रिमझिम के 5 पॉइंट्स में आसान भाषा में समझेंगे। आखिर क्यों सुर्खियों में है कफ सिरप वाला विवाद, आपने अभी तक खबर पढ़ ली होगी। दूसरा है, कफ सिरप से ऐसा क्या है जो कि जानलेवा है, क्यों बच्चों के लिए जानलेवा बढ़ गया है और कैसे मौतें हो गई हैं। तीसरा है, आखिर कंपनियां क्यों करती हैं मिलावट। चौथा है कि सरकार पहले क्यों नहीं लगा देती इन पे रोक, अभी क्यों एक्शन हुआ, जबकि ये तो 2021 और 2022 से मामला चल रहा है। और पांचवा देखिए, क्यों 2 साल की बच्ची का शव कब्र से निकाला गया। नमस्ते, मेरा नाम रिमझिम जेठानी है और आप रिमझिम के 5 पॉइंट्स देख रहे हैं। सबसे पहले आप देखिए कि आखिरकार ये कफ सिरप वाला विवाद है क्या जो इस वक्त सुर्खियों में है। तो देखिए, खबर आपने पढ़ी होगी, मध्य प्रदेश और राजस्थान में 16 बच्चों की मौत हो गई। 14 बच्चे एमपी में मारे गए और राजस्थान में 2। और बीते 3 साल का अगर मैं आपको आंकड़ा बताती हूं, दुनिया में 300 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। कारण क्या है? कफ सिरप पीने से। सोचिए, वो कफ सिरप जो आप ऐसे ही नॉर्मली, अरे ये तो इतनी सी है, चलो खांसी रुक जाएगी, चलो ले लेते हैं, थोड़ा सा गले को आराम मिलेगा, वही कफ सिरप ने बच्चों की जान ले ली। और इन मोस्टली केसेस में देखा गया कि ये लोग भारतीय कंपनियों के कफ सिरप थे जिन्होंने बच्चों की जान ली। और बीते 3 सालों में बहुत एक्शन भी हुए, लेकिन सरकार इसका कुछ कर नहीं पाई। और आज देखिए, फिर से एक बड़ा विवाद, एक नया विवाद खड़ा हो गया है। 2022 में अफ्रीकी गाम्बिया में एक साथ 66 बच्चे मारे गए थे, एक ही बार में। 66 बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। उसके बाद बहुत सारे रेगुलेशन लगे, लेकिन उसके बाद फिर से वही सब। तो आखिरकार हो क्या रहा है, इसे आपको समझने की जरूरत है। देखिए, मध्य प्रदेश में कोल्ड्रिफ एक कफ सिरप है, उससे 32 दिनों में 16 बच्चों की मौत हो गई। 15 सितंबर को एमपी सरकार ने उस पर बैन लगाया और फिर पता चला कि भाई साहब, ये तो मैन्युफैक्चर तमिलनाडु से हुई थी। तमिलनाडु के कांचीपुरम में एक कंपनी है, फार्मास्यूटिकल्स है, श्रीसन, उन लोगों ने इसको मैन्युफैक्चर किया था। तो फिर तमिलनाडु सरकार को पता चला कि 48.6% उसमें डीईजी मिला है। अभी डीईजी क्या होता है मैं आपको आगे समझाऊंगी, लेकिन मैं आपको यह बता देती हूं, WHO की गाइडलाइन के अनुसार किसी भी कफ सिरप में डीईजी की मात्रा 0.1% होनी चाहिए, लेकिन मिला कितना? 48.6%। सोचिए, जहां 0.1%, और ये बहुत ही जहरीला पदार्थ होता है, अंदर जाके जहर बनाता है, लेकिन इन्हीं कफ सिरप में वो 48.6% मिला और उससे बच्चों की वो लोग बीमार हो गए, उनकी किडनी फेल हो गई और अंत में क्या हुआ? उनकी मौत हो गई। केरल और तमिलनाडु में फिर इस कोल्ड्रिफ को, ये देखिए साथ में लगी हुई है इसकी बॉटल, उसको बैन किया गया। फिर आप आगे बढ़िए कि 4 अक्टूबर को डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया गया। ये वही डॉक्टर हैं जिन्होंने इसको प्रिस्क्राइब किया था। फिर जो वहां के सीएम हैं मध्य प्रदेश के, मोहन, उन्होंने 4-4 लाख का मुआवजा दिया। आगे देखिए कि राजस्थान में भरतपुर, सीकर, चुरू में 3 मौत हुई। कंपनी कैंसस फार्मा पर रोक लगाई गई, कंट्रोलर को सस्पेंड किया गया। लेकिन अब आपको ये जो नेक्सस है, ये जो माया जाल है, इसको समझने की जरूरत है। अब मैं आपको बता देती हूँ, अपडेट इस पूरे मामले में यह है कि एक एसआईटी गठित हो गई है। कांचीपुरम के श्रीसन फार्मा की फैक्ट्री में अब टीम्स जाएंगी, जांच होगी। अब आपको सबसे पहले ये समझना है कि आखिरकार कफ सिरप में ऐसा क्या है जो कि बच्चों के लिए जानलेवा बन रहा है। देखिए, आमतौर पर कफ सिरप में 2 सोल्यूशन होते हैं, ये आप देख सकते हैं, क्लोरीफेनेरमाइन और फिनाइलिफ्रीन, ये 2 सॉल्यूशंस होते हैं। अब बच्चों को पहले तो दी जा रही थी, लेकिन अब बैन कर दिया गया है। अब आप ये समझिए कि कैसे ये 2 तो नॉर्मल उसमें सॉल्यूशन होता है, लेकिन दवा घोलने के लिए एक मीठा वाला सॉल्वेंट लगता है, क्योंकि ये जो मैंने आपको 2 सॉल्यूशन बताए ये पाउडर फॉर्म में होते हैं। तो अब भाई आपको सॉल्वेंट चाहिए जो उसको गाढ़ा कर सके, जो उसको मीठा बना सके, बच्चे अगर वो ले रहे हैं तो वो उनके लिए आसानी हो।
आमतौर पर ग्लिसरीन या फिर ग्लिसरॉल का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अब आता है असली खेल। भाई आमतौर पर ग्लिसरीन और ग्लिसरॉल का इस्तेमाल किया जाता है एज अ सॉल्वेंट, लेकिन अब सॉल्वेंट की जगह अगर आपने मिलावट कर दी तो वो कफ सिरप अब जहर बन गई। इंडस्ट्रियल ग्रेड प्रोपिलिन ग्लाइकॉल सस्ता, यानी ग्लिसरीन की जगह ये कुछ दवा कंपनियां, कुछ मैन्युफैक्चरर्स, कुछ फार्मा कंपनीज ये करती हैं कि जो इंडस्ट्रियल ग्रेड प्रोपिलीन ग्लाइकॉल होता है, जो कि सस्ता होता है ग्लिसरीन से, उसका इस्तेमाल करती है ताकि उनको भाई मुनाफाखोरी। ये तो सबसे ज़्यादा करप्शन, ये तो हर जगह है। तो वो उसको, और उनके उसमें दो सब्सटेंसेस होते हैं, एथिलीन ग्लाइकॉल जिसको शॉर्ट फॉर्म में ईजी कहते हैं, और डाई एथिलीन ग्लाइकॉल जिसे डीईजी कहते हैं। ये दोनों आप शब्द इस्तेमाल जो अभी हम आगे भी करेंगे, इसको याद रखिए। ईजी और डीईजी ये दोनों एक तरीके से जहरी मान लीजिए। अगर इनका ओवरडोसेज हो गया तो ऑर्गन काम करना बंद हो जाते हैं, किडनी फेल हो जाती है, और यही सबसे बड़ी वजह है। ये रंगहीन होते हैं, गंधहीन अल्कोहल होते हैं, और देखिए इसकी मैंने फुल फॉर्म यहाँ पर अंग्रेजी में लिख रखी है, डीईजी। अच्छा, अब आपको पता है कि डीईजी जो ये कंपोनेंट होता है वो किस चीज़ में इस्तेमाल होता है? पेंट में, ब्रेक फ्लूइड में, स्याही में, बॉल पॉइंट पेन में। यानी ये सारे इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल हैं जो कि बहुत सस्ते होते हैं, और इन सारी इनफैक्ट ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी यूज़ होता है। तो सोचिए वही वाला केमिकल कफ सिरप में डाला जा रहा है ताकि उसको मीठा बनाया जा सके, गाढ़ा बनाया जा सके। और आपको पता है जब ये अंदर शरीर में घुलता है तो ये जहरीला रसायन छोड़ता है, और इसलिए WHO के अनुसार इन दवाइयों में अगर आपको ये दोनों कंपोनेंट इस्तेमाल करने भी हैं तो वो 0.1% ही अलाउड है, सिर्फ 0.1%। और इन लोगों ने कितने इस्तेमाल किए? लगभग 48% तक इन्होंने ये कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए। ईजी, डीईजी से शरीर में जहरीले रसायन बनते हैं, किडनी और तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम को नुकसान होता है, और कहीं ना कहीं हमारे शरीर में जो ऑक्सीजन की मात्रा है उसको वो रोक देते हैं। कोशिकाएं मरने लगती हैं, यानी कि जो हमारे सेल्स होते हैं वो मरने लगते हैं। सांस में दिक्कत आती है, हार्ट अटैक आ सकता है। सोचिए बच्चे को हार्ट अटैक आ सकता है। नर्वस सिस्टम से दिमाग पर असर होता है, बच्चा कोमा में चला जाता है, और यही सब कुछ हुआ है। ये जो 16 मौतें हुई हैं यही सबके कारण हुआ है। लिवर फेल हो जाता है, किडनी खराब हो जाती है, शरीर में सूजन आ जाती है, यूरिन में दिक्कत होता है। और उसके लक्षण क्या होते हैं कि अगर आपने कफ सिरप दी तो उसके बाद उल्टी होगी, बच्चे को दस्त होंगे, पेट दर्द जैसे शुरुआती लक्षण होते हैं, और उसके धीरे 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 बाद, क्योंकि बच्चे का शरीर इतना सक्षम नहीं होता है। अगर हम एडल्ट्स की बात करते हैं वो डिफरेंट चीज़ है, लेकिन बच्चे का शरीर इतना विकसित, इतना मॉडिफाइड नहीं हो सकता है। आप इतनी अगर, और ये जितने भी बच्चों की मौत हुई है ना, ये 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं। और ये सिर्फ भारत में नहीं, चाहे आप अफ्रीका ले लीजिए, इंडोनेशिया ले लीजिए, उज़्बेकिस्तान, जम्मू कश्मीर, यहाँ पर कई मौतें रजिस्टर की गई है। और ये जो डीईजी है उसकी मात्रा 34% तक मिली है, और अभी जो मध्य प्रदेश में मामला हुआ है उसमें तो 48%, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया। तो देखिए कभी कभी क्या होता है, ज़रूरी नहीं है कि डीईजी ही ज़्यादा हो जाए, कभी कभी सस्ती और नकली ग्लिसरीन भी इस्तेमाल होती है। भाई लोग मुनाफा करने के चक्कर में, सस्ती चीज़ खरीदने के चक्कर में बहुत कुछ करते हैं। आखिर कंपनियां क्यों करती हैं मिलावट? एक शब्द में इसका उत्तर है मुनाफाखोरी। इंडस्ट्री ग्रेड केमिकल सस्ते होते हैं, उनको अपना बिजनेस करना होता है। सही से टेस्टिंग नहीं की तो आपको पहचानना मुश्किल है कि ग्लिसरीन डाला हुआ है कि ये केमिकल डाला हुआ है जो कि जहरीला है। फिर आप आगे बढ़िए, कैसे 2021 में दिल्ली में बच्चों को कफ सिरप देना बैन कर दिया गया था, लेकिन फिर भी आज तक डॉक्टर्स हैं जो कि प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। उस पर साफ लिखा हुआ होता है कफ सिरप पे कि 4 साल के नीचे के बच्चे को ये नहीं देनी है, जबकि बैन है, और उसके बाद भी ये पूरा का पूरा बिजनेस चल रहा है। और अब सवाल आता है सरकार पे कि सरकार पहले क्यों नहीं लगा पाई रोक। तो देखिए सबसे पहले तो ये फैक्ट जान लीजिए कि भारत दुनिया का तीसरा बड़ा दवाइयों का निर्यातक है, और आंकड़ा देखेंगे 13,000 लाइसेंस वाली दवा कंपनियां हैं, 13,000। यानी न्यूली अगर कोई भी नई कंपनी बना रहा है दवाई की तो उसको लाइसेंस बहुत ही ईजिली मिल जाता है। फिर उसको क्या करना पड़ता है? अगर वो दवाई बना रहा है तो CDSCO और SDSCO से उसको मंजूरी लेनी पड़ती है। ये सेंटर का हो गया, ये स्टेट का हो गया। इसकी फुल फॉर्म देख लीजिए, सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन। यहाँ से आपको मंजूरी लेना। लेकिन अब ये जो बीच के जो बिचौलिए होते हैं ना,
यही चाहे वो क्वालिटी कंट्रोल अफसर हों, इनकी मिली भगत होती है, इनकी लापरवाही होती है, ये कुछ पैसा कमाने के चक्कर में यहाँ पर खेल कर जाते हैं। 2023 में सरकार ने जीएमपी सर्टिफिकेट अनिवार्य किया कि आपको क्वालिटी कंट्रोल करनी ही पड़ेगी, लेकिन फिर भी ये सारे स्कैम हो रहे हैं। कानून और सज़ा सख्त नहीं है। जब वो अफ्रीका का केस सामने आया था कि भाई भारतीय कंपनी इन्वॉल्व पाई गई हैं और जो हमारी कफ सिरप हैं वो वहाँ के बच्चों ने ली तो उनकी मौत हो गई। उसके बाद आंकड़े बताते हैं कि जो वो मैन्युफैक्चरर्स हैं ज़्यादा से ज़्यादा उनका लाइसेंस कैंसिल कर दिया, उनकी कंपनी को रोक दिया, किसी को भी उस तरीके की जेल नहीं हुई या उनको जो है आगे बिजनेस करने से रोका नहीं गया। तो क्योंकि कानून और सज़ा सख्त नहीं है तो ये लोग रुकते नहीं हैं, ये लोग आज तक भी कर रहे हैं। नज़रअंदाज कर दिया जाता है ऐसी चीज़ों को, ये पिछली बार भी सामने आई हैं। तो इसी तरीके से देखिए पूरा मामला चल रहा है। लेकिन अब आप देखिए कि कैसे इस पूरे मामले में अब एसआईटी की प्रोब होगी, इसको और इस पूरे नेक्सस का अब खुलासा होगा। और इनफैक्ट एक 2 साल की बच्ची की जो मौत हुई थी इनिशियली, अब उसकी लिटरली बॉडी को, उसको जांच करने के लिए उसकी बॉडी को कब्र से निकाला गया है। अब उसकी पूरी जांच होगी, एसआईटी देखेगी कि क्या क्या चीज़ें रहीं, क्या उसको दिया गया। फिर ये टीम तमिलनाडु जाएगी, फिर वो जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, श्री सन फार्मास्यूटिकल्स हैं मैन्युफैक्चरर, उनकी जांच करेगी कि वो लोग आखिर फैक्ट्री में कर क्या रहे हैं। तो अब इस पे एक के बाद एक परत खुलती जाएगी। लेकिन सवाल अंत में यही आ जाता है, जब ऐसा कोई बड़ा हादसा हो जाता है, वो जो 16 बच्चों की जानें चली गई, उसके बाद सरकार क्यों जागी है? और जो इतनी जानें गई हैं उनका क्या? 3 साल में 300 प्लस बच्चों की मौत, ये कोई छोटा आंकड़ा नहीं है। और क्या ऐसे ही होगा कि अभी इसका पूरा विवाद बनेगा, अभी एसआईटी बन गई, ये लोग जांच करते रह जाएंगे और कंपनियां दवाइयां बनाती रहेंगी, इस पे कोई एक्शन नहीं होगा? तो अब सबसे पहले आप एज अ पेरेंट, एज ए गार्जियन, आपको सावधान हो जाना है, सतर्क हो जाना है। क्योंकि कई डॉक्टर्स ये कहते हैं अगर नॉर्मल सी खांसी है तो वो वायरल फीवर होता है, कुछ भी होता है तो 6-7 दिनों में वैसे भी ठीक हो जाता है। बच्चों को आप एक तो बिना पूछे, बिना किसी डॉक्टर की राय लिए, अगर कुछ भी व्हाट्सएप पर देख के, यूट्यूब पे देख के, इंटरनेट पर देख के, एआई पे देख के अगर आप उनको कुछ दे रहे हैं तो आप सच में अपने बच्चों के कातिल बन रहे हैं। अगर आप कोई भी लोकल दवाई ले रहे हैं, कोई बड़ा मैन्युफैक्चरर नहीं है, कोई भी माना हुआ मैन्युफैक्चरर नहीं है, स्टेट कंट्रोल या सेंटर कंट्रोल नहीं है, तो आप अपने बच्चों के कातिल बन रहे हैं। और आज ये शो देखना आपके लिए इसलिए बेहद ज़रूरी था कि आप लोग सतर्क हो जाएं। कुछ भी ऐसी दवाई, चाहे आपके बच्चों के लिए हो, आपके खुद के लिए हो, वो अगर आप लेते हैं तो दवाई आपकी जान बचाएगी नहीं, आपकी जान ले भी सकती है। इस पे आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आप रिमझिम के 5 पॉइंट्स देख रहे थे। मेरा नाम रिमझिम जेठानी है। आपसे फिर मुलाकात होगी।